कुछ ऐसे जानवर जिनकी आवाज सुनकर तो आप भी कहोगे क्या बात है। और लास्ट वाले की आवाज तो सबसे मजेदार होने वाली है। नंबर 3 पर आता है भेड़िया। दोस्तों कभी ना पालतू बनाए जाने वाले इस जानवर की आवाज सबसे डरावनी होती है, जो कि कुछ ऐसी होती है। नंबर 2 पर आता है शेर। दोस्तों शेर को जंगल का राजा इसकी आवाज की वजह से ही माना जाता है, जो कि 8 किलोमीटर दूर तक के जानवर को भी कपकपा देती है, जिसकी आवाज कुछ सॉरी ऐसी होती है। नंबर 1 जानने से पहले यदि आप भी मानते हैं कि आपके पापा एक रियल हीरो है तो वीडियो को एक लाइक और कमेंट में ये इमोजी जरूर सेंड करना। नंबर 1 पर आता है बकरा। यदि आप भी गांव की तरफ रहते हो तो जरूर जानते होंगे, जिसकी आवाज सबसे फनी होती है।